सर्दी खांसी से परेशान, ये 5 घरेलू नुस्खे आपकी मदद कर सकते हैं। 1. शहद और अदरक का मिश्रण और गले की खराश के लिए रामबाण है। 2. गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करने से गले को तुरंत आराम मिलता है। 3. तुलसी और अदरक की चाय पीने से इम्यूनिटी बढ़ती है और सर्दी खांसी दूर होती है। 4. हल्दी वाला दूध रात को पीने से सर्दी में आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। 5. भाप लेने से नाक और गले की जकड़न कम होती है। तो अगली बार जब सर्दी खांसी हो, तो इन नुस्खों को ज़रूर आजमाएं। आपका पसंदीदा नुस्खा कौन सा है? कमेंट में बताएं।